फाइनली आज बात करने वाले हैं फ़ोन के अंदर अपने जो कि फ़ोन का दोस्तों स्पीकर या फिर दोस्तों किसी भी चीज़ से आपका पूरा प्रॉपर काम नहीं कर रहा है, तो मैं आज आपको ऐसी हैंडल सेटिंग बताने वाला हूँ। अगर वो आपके फ़ोन के अंदर इनेबल कर लेते हो तो दोस्तों 100% आपका जो कि फ़ोन का कैमरा है, सॉरी दोस्तों ये माइक है या फिर दोस्तों स्पीकर है, जो कि दोस्तों आपको साउंड या फिर दोस्तों किसी वजह से ये पूरा काम नहीं कर रहा है। तो फाइनली दोस्तों आपको यहाँ पे साउंड एंड जो वाइब्रेट है दोस्तों इसके अंदर सेटिंग देखने को मिलेगी, जो कि मैं अभी तक आपको इसमें बताने वाला हूँ। और दोस्तों अभी आपने अभी तक वीडियो को लाइक और प्यारा सा कमेंट नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक और प्यारा सा कमेंट कर दो। इससे दोस्तों हमको वीडियो बनाने में बहुत मोटिवेट मिलता है। और दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों आपको फाइनली सबसे पहले सेटिंग बार में आ जाना है, और सेटिंग बार में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो कि आपकी स्पीकर है उसमें आपके या कोई कचरा आ गया है या फिर दोस्तों किसी चीज़ से पूरा काम सही काम नहीं कर रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे आपका सेटिंग है जो कि आप उसे करने से आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा साउंड और अच्छी तरीके से प्रॉपर काम करेगा। तो यहाँ पे फाइनली आपको साउंड एंड वाइब्रेट लिखा है, इसको खोलना है। इसको खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको फाइनली पता ही होगा दोस्तों रिंगटोन और वगैरह वगैरह होगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको इंस्टॉल करना है और यहाँ पे नीचे को आ जाना है, और नीचे आने के बाद तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा चार्जिंग साउंड एंड वाइब्रेट, इनको दोस्तों आपको ऑन कर देना है। और टच साउंड ये दोस्तों आपको पता है जैसे अपने इसको टैप करते हैं तो आप कहीं पर भी बटन नपोगे तो ये वाइब्रेट करेगा। और स्क्रीन कैप्टन टून, तो दोस्तों ये कैप्टन टून है। और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कि आपको वाइब्रेट में अदर पार्टी इंश्योर या तो इसको दोस्तों आपको फाइनली इसको इनेबल कर देना है। और दोस्तों आप का भी आपका अच्छी तरीके से प्रॉपर काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों आपको फाइनली अपने फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, जो कि दोस्तों मैं आपको भी बताता हूँ। तो दोस्तों फाइनली आपको यहाँ पे स्पीकर क्लीनर लिखना है दोस्तों। इस एप्लीकेशन को फाइनली आपको इंस्टॉल कर लेना है, जो कि दोस्तों यहाँ पे आपको देख सकते हो। ये इसको करने से आपको क्या बेनिफिट होगा दोस्तों, फाइनली इसको आपको इंस्टॉल करना है। और मैं अभी इसको इंस्टॉल करके आपको फाइनली लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ दोस्तों। और इसके अंदर आप अपने फ़ोन के अंदर एक बार इसको इनेबल करके और इसको चालू करते हो तो इससे आपको क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं और क्या क्या नहीं मिलने वाले हैं वो पूरा प्रॉब्लम मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। फाइनली एप्लीकेशन खुल गया और इसको फाइनली ओपन करके और देखते हैं। ओपन करके देखने के बाद आपको कुछ कैसे दिखने को मिलेगी, जो कि दोस्तों अभी आपको सामने होगा 2 मिनट के अंदर, और सारा प्रोसेसिंग में भी बताने वाला। तो फाइनली दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस हो गया आएगा। जैसे दोस्तों आपको सेलेक्ट करना होगा तो इंडिया सेलेक्ट कर लेना है, हिंदी में सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसके बाद आपको सामने इस तरह से आएगा। और सच्ची ध्वनि गुणवत्ता लॉक करें, स्पीकर की ध्वनि के स्पष्ट के लिए धूल और पानी हटाएं। तो फाइनली दोस्तों इसके लिए अगला स्टेप लें, और इसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस होगा, जो कि दोस्तों ये नो शुल्क वाला लेना है दोस्तों। भी अपन आ रहे हैं, सॉरी दोस्तों, मुफ्त परीक्षण शुरू करें, मुफ्त परीक्षण शुरू करना है अपने को। तो यहाँ पे क्या शो हो रहा है, ये 3 डे सब्सक्रिप्शन, ये भी दोस्तों। तो दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर पानी का पता लगाना है तो इस एप्लीकेशन देखने को मिलेगा आपको यहाँ पे लिखा हुआ पानी का पता लगाना। तो इस फाइनली इस पे टैप करते हैं और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो निम्न मध्यम उच्च, तो पता लगाने के लिए शुरू करें। तो यहाँ पे फाइनली अपने को शुरू करते हैं और ओनली टाइम, ये दोस्तों पीप की आवाज़ आ रही है फाइनली। तो ये आपको देख सकते हो पता लगाना प्रगति पर है। तो दोस्तों अभी तो पता लगाना, तो ये दोस्तों फाइनली पता लगा रहा है। जैसे टेस्ट ध्वनि चल रही है और इस स्पीकर की प्रतिक्रिया है जो विशिष्ट हो रही है। तो ये दोस्तों फाइनली जो कचरा या फिर कुछ प्रकार से कोई भी दिक्कत होगी दोस्तों तो फाइनली दोस्तों दुल्हन स्टाइल बना दो, बस बोलना था।
कुछ थारे नहीं म्यू को नहीं थे नहीं साना साना नहीं खेल लिया करो। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो गंभीर और सामान्य और यहाँ पे दोस्तों होम पर वापस जाएं और दोस्तों या फिर से कोशिश करके और इसको पता लगाना पूरा हुआ तो इसे होम पर वापस जाना है और स्पीकर टेस्ट यहाँ पे आपको स्पीकर टेस्ट पे टैप करना है और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो स्पीकर टेस्ट जो कि दोस्तों आप अपने फ़ोन के अंदर देख सकते हो 100% है। और ये भी HP एप्लीकेशन शुरू करें। एप्लीकेशन शुरू करने के लिए दोस्तों इस पर टैप करें। अब ये जो टून चल रही है दोस्तों टेस्ट स्पीकर चलने के लिए टैप कर रहे हैं। तो फाइनली इसको दोस्तों चलने के बाद आपका जो भी इसमें होगा जो सेटिंग वो फाइनली हो जाएगी दोस्तों। तो वो भी दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया है और अगर दोस्तों पसंद आया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं ऐसी कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।